तोता एक बोतल में दवाई डालकर पायलट को देता है। जैसे ही वह पीता है बेहोश हो जाता है। तोता खुश होता है और एयरप्लेन में चढ़ जाता है। बिना कुछ सोचे समझे जहाज उड़ा देता है। तोता खुद को पायलट समझ लेता है। जहाज में बैठे यात्री बिना टेंशन के खुद को सुरक्षित समझते हैं, लेकिन बदमाश तोता नीचे कूद गया और सुरक्षित लैंडिंग कर ली। जहाज क्रैश होने लगता है। बड़ा तोता न्यूज देखकर वहाँ से तेज भागने लगता है और लैब में एक दवाई पीकर सुपर हीरो बन जाता है। वो जल्दी से भागकर गिरते हुए जहाज को बचा लेता है, लेकिन किसी ने अभी तक लाइक नहीं किया।